कुरुक्षेत्र की भूमि अब मौन है। जहां कभी धर्म और अधर्म की टकराहट से आकाश कांप उठा था, वहां अब बस राख, शव और टूटी हुई प्रतिज्ञाएं पड़ी हैं। हवा में अभी भी गंध है, रक्त और विश्वासघात की। उस श्मशान भूमि के बीच खड़ा है अश्वत्थामा, गुरु द्रोण का पुत्र, पर अब अपने कर्मों का शिकार। सामने खड़े हैं श्री कृष्ण। उनके नेत्रों में करुणा भी है और न्याय की ज्वाला। कृष्ण उठाते हैं अपना दिव्य कर। आकाश में गूंजती है उनकी वाणी, अश्वत्थामा तू अमर रहेगा, परंतु मृत्यु से भी अधिक तुम शापित हो न तो जीवितों में गिना अश्वत्थामा। जाएगा न मृतकों में। बिजली गिरती है और नियति बदल जाती है। अश्वत्थामा के मस्तक की मणि चमकती है, फिर दरकने लगती है, जैसे स्वर्ग भी उसके अपराधों से कांप उठा हो। एक चीख, एक प्रकाश और सब कुछ मौन। शाप की अग्नि उसके माथे को चीर देती है। अब वह अकेला है, धरती पर चलता हुआ एक प्रेत समान, न विश्राम न मुक्ति, बस एक अंतहीन यात्रा, प्रायश्चित। समय बीत जाएगा, राजवंश मिट जाएगा, पर वह चलता रहेगा। अश्वत्थामा अमर, शापित और अनंत। भय ने इस गांव की सांसें चुरा ली है। राख के बीच चलता है वो, श्रापित योद्धा। हर हवा में गूंजती है वो आवाजें जिनके प्राण उसने छीन लिए। पवित्र सरस्वती ने भी उसके पापों का स्वागत रक्त से किया। वो घुटनों पर गिरा और कहा, हे महादेव, इस अमृता से मुक्ति दो। ओ महादेव। लेकिन उत्तर केवल मौन था। एक दिन वह पहुंचा एक प्राचीन शिवालय में। पत्थरों पर झुका, माथे से रक्त टपकता रहा और बोला, हे महादेव, मुझ पर दया करो, इस पीड़ा से मुक्ति दो। पर शिव भी मौन रहे। मौन जो शाप से भी गहरा था। मंदिर के अंधेरे में उसने देखा अपने अतीत के चेहरे, अपने पिता द्रोण और वो बालक जिन्हें उसने ब्रह्मास्त्र से भस्म कर दिया था। हर चेहरा एक प्रश्न बनकर उभरा, कब तक भागेगा अश्वत्थामा? वह चीखा, गिर पड़ा, पर उत्तर फिर भी मौन था। उसके भीतर केवल प्रतिध्वनि रह गई। और तभी भीतर कुछ जाग उठा। वही शक्ति जो युगों पहले विनाश का कारण बनी थी। अश्वत्थामा के रक्त में फिर से ब्रह्मास्त्र का तेज धधकने लगा। पृथ्वी कांप उठी, आकाश फटने लगा और वह जान गया, यह उसका दूसरा शाप था। शक्ति जो कभी नष्ट नहीं होती, केवल जागती है। युग बदलते गए, राजवंश में, पर वह अब भी चल रहा है, न जीवित न मृत। माथे का घाव अब एक अमर प्रतीक बन गया है। वह चलता है हर युग में, हर काल में, अपने शाप के साथ। अश्वत्थामा अमर घाव।